चलो भाई, लेट्स गो। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हैं? दादो बुरा तो नहीं लग रहा ना? नहीं, अच्छे लग रहे हो माशाल्लाह। जीते रहो, मुबारक हो बेटा। लेकिन इतने कंफ्यूज क्यों लग रहे हो? नहीं, मैं कंफ्यूज नहीं हूँ, बस नर्वस हूँ। पहली शादी है लाइफ में, फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ हो रहा है, समझ नहीं आ रहा कैसे रिएक्ट। पहली शादी है। बेचारा। कमयाल बाबा, नई गाड़ी आ गई। हाँ ठीक है, उनको बोलो मैं आता हूँ। कौन सी नहीं गा रही भाई? वो मैंने आरा की गाड़ी चलाई थी ना, तो उसके लिए मैंने गाड़ी मंगवाई एज गिफ्ट। हाँ तो बताएं यार, सुनिए ना। बहुत अच्छे लग रहे हो मेरी जान। गुड जॉब।